नेक्स्ट वीडियो में होने वाली है अनबॉक्सिंग, जो अनबॉक्सिंग आई ब्लू डार्ट क्रोमा की तरफ से, और ये बिल्कुल 00 रुपीज में आई है। तो 00 रुपीज में ये आपको मिल जाती है डिट्टो टीवी। कुछ ऐसा आया है, मुझे भी सही से नहीं पता क्या चीज है। तो हम इस चीज को खोलने जा रहे हैं। जैसे ही मैं इसको खोलता हूँ तो कुछ ऐसा आता है, तो इसके अंदर जो निकलता है तो मैं इसको निकाल लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर इसको फाड़ रहा हूँ, आप देख सकते हैं कि मैं इसको फाड़ रहा हूँ। तो जैसे ही मैं इसको फाड़ता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक डिट्टो टीवी का कुछ निकल के आ रहा है। तो देख सकते हैं डिट्टो टीवी ऐसा कुछ निकल के आ रहा है। तो ये थी आज की हमारी अनबॉक्सिंग, और आज से आपको अनबॉक्सिंग वीडियो देखने को मिल जाएंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।